Hi everybody, I'm Dr. Aditi R. Khandelwal and I'm here again with Mrs. Anita Ji. Hi. So Anita Ji, कितना मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है videos को shoot करने में, क्योंकि हमेशा से your place has been one of my favorite places to go to. तो जहाँ ज़बरदस्ती भी मैं घूमने वहाँ जाया करती थी. So yes, I love the way you have decorated your garden. So I feel कि आज हम अपने सारे viewers को आपका एक garden tour कराते हैं. Sure. So आप हमें बताएं कि how did you you know what all you have taken care of in your garden and just show us all through. So to begin with, I have stuck to the local plants and then manicured look of the plants. Okay. So I am particularly fond of manicured plants. Few people are fond of trees. I like plants to be in shape. So right from the beginning, you'll see all my plants designed in maybe ball shape, in topiaries, in different forms, and they are kept at up and down level so that visually they are all seen to everyone at a glance. Then okay. I like to add few objects to make it complete. Okay. So there'll be a high plant, there'll be lower plant, there'll be a water body, there'll be filler plants, and a fence to barricade the whole look, to make it a complete look. Right, so hum jab fence ki baat karte hain, so I have seen ki in your garden only you have made use of 2-3 kinds of fences. Yeah. So this is the wooden one. Are these available very easily in the market these days? Yeah, I get them made, so it's very easy. So there are artists who can make things as per your size requirements. Okay. Since mine is a small size garden, so I have made the height to be smaller. Okay. But for bigger gardens, one can go for bigger designs. Two and a half feet wale jo fences hote hain. These are less than a feet. So they look, they look apt in a small size garden. That too I really like, the design that has been made. एक ऊंचा एक नीचा एक ऊंचा एक नीचा. So जो naturally occurring चीज़ें होती हैं, they are not very, same design या same size में नहीं आती हैं. So I think I like that the most. And these are soft flowing fans, so you can create shapes very easily, they can move very easily, and you can create a round circle and break the monotony of a rectangle garden. Oh, that's quite innovative. Yeah. And yes, these are called as topiaries, or that we see of jade, and there is a water body, and the water plants bhi kaafi saare aane lage hai na, to chote usme apne kisi bhi pot mein aap dal kar ke unhe rakh sakte hain. And then there are some artifacts thing also. So yes, Buddha to a garden and probably some birds really look good. Aur aajkal sun se chalne wali solar lights and all sorts of lights are. Humne solar lights bhi jagah jagah laga rakhi hai. Evening hote hi they all lit up. So you don't need any electricity connection for that. You just put it inside. Yeah. And they'll glow. They will get charged during the day, or raat ko wo apne aap chal jaye. And do they need direct sunlight or just in the open and they'll have the light? They need direct sunlight. They light better. But otherwise, bhi wo chal jaye. So now, this is the ground cover, right? That you have used. So tell us more about some color combinations, or probably the ground covers. And yes. सो ग्राउंड कवर्स ऑफकोर्स आपको ऐसे यूज़ करने चाहिए जो थोड़े से कलर ब्रेक करें, थोड़े अनरूली कम हो, ऐसा नहीं हो इतने वाइल्ड हो जाएं कि पूरे एरिया को कवर कर दें और सारी डिज़ाइन को ख़त्म कर दें. तो दे शुड बी कॉम्पैक्ट इन ग्रोथ डिपेंडिंग अगेन ऑन साइज ऑफ योर गार्डन. बड़ा साइज का गार्डन है तो ज्यादा फैलने वाले लीजिए, छोटा साइज का गार्डन है तो कॉम्पैक्ट ग्रोथ. जैसा हम लोग कभी जैसे सेंट्रल पार्क वगैरह होते हैं वहाँ पर देखते हैं तो पूरे के पूरे एरिया को ही ग्राउंड कवर से कवर करके रखते हैं, वो वहाँ की नीड है. बट फॉर अ स्मॉल साइज गार्डन आई पर्सनली चूज छोटे बढ़ने वाले पौधे और जिनकी लीव्स बहुत सुंदर हो, जिनमें कलर कॉम्बिनेशन हो, जैसे ये लाल पत्ती है, ये हरी पत्ती है, तो हम अलग लेवल पे इनको रेज करके और ये गार्डन को क्योंकि ये मेरे घर की एंट्री है तो थोड़ा वेलकमिंग लुक के लिए मैंने फ्लावर्स रखे हैं. ओके, सो वी टॉक्ड अबाउट कि गार्डन के अंदर ऊंचा नीचा थोड़ा सा असिमेट्रिकल बनाना चाहिए, जैसे कि सारे प्लांट्स दिखें भी और थोड़ा नेचुरल लुक भी वो देता है. सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट साइड, व्हाट आई रियली लाइक ओवर हियर कि वहाँ थोड़ा सा ऊंचा ऊंचा था बट यहाँ पर आपने सारा नीचा लगाया है एंड डिफरेंट कलर्स आर ऑल्सो देयर. सो कुड यू एक्सप्लेन अ लिटिल मोर अबाउट दिस? या द मेन रीजन इज जो हमारी एंट्री थी और जो साइड था उसको हमने प्रोमिनेंट लुक दिया है और घर की तरफ आते आते
थोड़ा सॉफ्टर लुक दिया जिससे कि एंट्री बहुत हैवी ना लगे और साथ ही साथ कलर कॉम्बिनेशन पे थोड़ा ध्यान दिया है. सो दीज आर द ग्राउंड कवर्स व्हाट आई एम टारगेटिंग. ये यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं और मेरी क्यारी तक जा रहे हैं. हाँ. तो इसमें हमने कलर्स पे ध्यान दिया है, पत्तों के साइज पे ध्यान दिया है सिंस इट इज अ स्मॉल गार्डन. हाइलाइटर्स यूज करे हैं थोड़े से, उनको रेज करके हमने पॉट्स, कलरफुल पॉट्स यूज करे हैं. ट्रे गार्डन यूज करे हैं, सीजनल फ्लावर्स फॉर द विंटर लुक वो यूज किया है. सो ओवरऑल इट गिव्स अ होमोजीनियस लुक टू द गार्डन, नॉट लाइक यू नो वन टाइप ऑफ अ लुक. सो व्हाट वी कैन लर्न इज कि क्योंकि जनरली अपने घरों में क्या होता है कि आजकल घरों के साइज ऑफ कोर्स छोटे हो गए तो हमारे पास में मिट्टी बहुत ज़्यादा नहीं होती है. तो यहाँ पर व्हाट आई लाइक अबाउट दिस इज कि आपने पक्के ज़मीन पे और आपने गमले रख रखे हैं एंड दे आर बेसिकली प्लास्टिक पॉट्स, लेकिन उसमें क्योंकि प्लांट्स इतने सुंदर सुंदर और पास पास आपने लगाए हुए हैं तो दीज आर कि आप इनको अगर शिफ्ट करना चाहें तो शिफ्ट भी बड़ी आसानी से हो जाएंगे. यूज़ करना है यूज़ कर लिया, यहाँ कुछ और ऐड कर दिया. सो आई थिंक दैट्स अ वेरी ब्यूटिफुल थिंग्स कि आप किसी भी तरह से अपने आप को रोके नहीं, जो चीज़ आपके पास में अवेलेबल है उसमें थोड़ा सा डिज़ाइन एस्पेक्ट डालें एंड यू नो यू गुड टू गो. सो आई रियली लाइक दैट. एंड अगेन यहाँ पर भी अपने थोड़ा सा ऊंचा नीचा हाइट का चेंज किया गया है, बट देन अगेन वही है, बहुत ज़्यादा ऊंची हाइट नहीं है एंड आई थिंक इट ऑल्सो मेक्स योर हाउस लुक. अगर बहुत ज़्यादा यहाँ ऊंचा कर देते तो एक तरह से अड़ास आती और घर का विजन नहीं आता और फिर बंद बंद लगने लगता. सो लास्ट टाइम जब हम लोग मिले थे तो आपने मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ इस पार्ट के बारे में बताई थी. सो कुड यू टेल अस दैट? या सो व्हेन एनीबडी एंटर्स इन माय हाउस दिस इज द विजन रेस्ट हियर. So I make sure that you know this is the most pleasing area of my house. और यहाँ पे हम arrangement shuffle करते रहते हैं. Okay. कभी बहुत brighter look, कभी बहुत subtle look, season के हिसाब से look. Since it is a semi shady area, तो यहाँ पे हम semi shade के plants लगाते हैं. अभी succulents का season है तो कुछ succulent arrangements हमने बना रखे हैं. And as you move, this is the Christmas time, so we've created something related with Christmas. These are indoor plants which can you know stay outdoors also, indoors also. So outdoor shade में हम इस तरह के मेरे ख्याल से shade में जो outdoor semi shade वाला area होता है दैट वहाँ सारे ही plants खुश रहते हैं, वहाँ सारे plants ज़्यादा खुश रहते हैं. बिल्कुल सारे prosper करते हैं और कोई मरता नहीं है. सो यस आई जस्ट लव दिस थिंग कि एक एरिया जहाँ से आपके कोई भी मेहमान आता है वो सबसे पहले जहाँ उसके फर्स्ट निगाह से पड़ती है तो वहाँ पर आप कुछ अट्रैक्टिव सा रखें. सो दैट्स गोना यू नो हैव ऑल द लाइमलाइट अबाउट दैट एरिया एंड बेसिकली दे द हैप्पीनेस ऑन देयर फेस एक्चुअली इज द रिवॉर्डिंग थिंग. यू फील ओके दे हैव लाइक्ड इट, सो दैट्स द यू नो द ऑल द हार्ड वर्क इज पेड फॉर और सबकी निगाह में वो पड़ता ही पड़ता है. बिल्कुल ओके. सो अगेन अब हम सबसे पहले उस चीज के बारे में बात करेंगे जो मैंने आपकी सबसे पहले एक टॉक सुनी थी और उसके अंदर आपने मेंशन करा था. सो शी हैज यू नो इफ यू सी ओवर हियर दिस इज नॉट नेचुरल ग्रास, दिस इज आर्टिफिशियल कार्पेट दैट शी हैज यूज्ड एंड टेल अस व्हाई डिड यू यूज इट. एंड क्योंकि मेरे पापा मेरी हमेशा हंसी उड़ाते हैं कि मैंने भी अपने लॉन में ना आर्टिफिशियल कार्पेट लगाया हुआ है तो पापा मेरी हमेशा हंसी उड़ाते हैं ओहो प्लांट्स की शौकीन है एंड शी इज यूज्ड आर्टिफिशियल ग्रास. सो मैं पापा को समझाने की कोशिश करती हूँ, वही आप आज हमारे व्यूअर्स को समझा दें प्लीज. सो ऑफकोर्स आर्टिफिशियल ग्रास मैंने यूज़ करी है बट आउट ऑफ कंपल्शन क्योंकि मेरे गार्डन में धूप नहीं आती है पूरा विंटर. सिंस इट इज अ नॉर्थ फेसिंग हाउस तो पूरा विंटर्स ऑलमोस्ट चार महीने यहाँ धूप नहीं होती है तो पूरी ग्रास खत्म हो जाती थी. हम हर बार नए सिरे से घास उगाते थे तो इतना लेबर वेस्ट होता था. और आपने सारी वैरायटीज ट्राई करी होंगी, सब वैरायटीज ट्राई करी, सब से स्टार्ट करके ट्राई कर लिए. देन केम दिस ऑप्शन एंड बिलीव मी इट इज सच अ नाइस ऑप्शन for people who cannot grow natural grass and for people who have scarcity of water also. It's not कि आपके पास धूप है तो आप घास उगा ही लो. सपोज आपके पास उतना पानी का बेस नहीं है तो आप कुछ पोर्शन में आर्टिफिशियल ग्रास उगा लीजिए. सराउंडिंग में आप अपने रियल प्लांट्स जो आप इंजॉय करना चाहते हैं वो उगाइए. ये कहीं से आपको आर्टिफिशियल का लुक नहीं देगा. सो दिस इज व्हाट यू नो आई रिमेम्बर जब मैंने आपको पहली बार सुना था तो अनीता जी ने बताया था कि मेरा घर नॉर्थ फेसिंग है इस वजह से वहाँ धूप नहीं आती थी. सो व्हाट आई डिड वाज कि बीच में मैंने घास लगाया लेकिन चारों तरफ मैंने नेचुरल प्लांट्स लगाए. उसकी वजह से लोगों को कभी लगता ही नहीं है कि जो घास है वो आर्टिफिशियल है बिकॉज ऑफ कोर्स इट गिव्स अ वेरी नेचुरल लुक. या सो सराउंडिंग मेक्स इट यू नो अ वैलिड थिंग कि आपने बाजू में इसको कैसे यूज किया है. सो इसको भी यूज करने के लिए आपको इसको ब्लेंड करना होगा विथ योर नेचुरल प्लांट्स, विथ पेविंग, विथ फेंसिंग. आपको इससे कोई स्ट्रक्चर क्रिएट करना पड़ेगा. हमें एक 25x50 का कारपेट
रोल करके नहीं खोलना है. ऑफ कोर्स थोड़ा एस्थेटिकली अगर आप डिजाइन अप्लाई करेंगे तो ये भी बहुत सुंदर दिखेगा. एंड आई रियली लाइक ऑल दैट. जो आपने अभी बात बोली तभी मेरी निगाह गई, उससे पहले मुझे दिखा जरूर लेकिन मैंने उसे नोटिस नहीं करा. सो यस, हम जब यहाँ पर देखते हैं तो हमें दिख रहा है कि ये एक साथ खुला हुआ नहीं, इट्स नॉट द रेक्टेंगल थिंग दैट हैज बीन कट. आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ से थोड़ा सा राउंड में आया, फिर वो पीछे गया, फिर वो राउंड में आया. एंड ऑल दीज यू नो कॉर्नर्स have been you know, some stones have been added, some kyari has been made. So yes, that is looking very very you know beautiful, and that is not, that is hiding the fact that yes, we have used an artificial carpet here. वेल आई एम श्योर कि आप सबको ये वीडियो देखने में, अनीता जी का गार्डन देखने में बड़ा मज़ा आ रहा होगा. मुझे भी बड़ा मज़ा आ रहा है क्योंकि आई एम गेटिंग टू नो कि हाँ क्या क्या उन्होंने कैसे कैसे करा है एंड हाउ शी कीप्स ऑन चेंजिंग. लेकिन जब हमने ये वीडियो बनाया तो हमें पता पड़ा दैट इट इज़ वेरी वेरी लॉन्ग, देयर सो मेनी थिंग्स दैट वी हैव टॉक्ड अबाउट. सो आई विल गिव अ ब्रेक टू दिस वीडियो. मैं नेक्स्ट वीक इसका हाफ पार्ट आपके लिए लेकर के आऊँगी. सो स्टे ट्यून्ड एंड वेट फॉर द नेक्स्ट वीक्स वीडियो. टिल देन keep subscribing, please hit that button down there if you haven't till now. So keep subscribing, keep liking my videos, please share it as much as you can, and your comments are the most important thing. So please keep commenting on the videos. Bye bye, I'll see you next week with the continuation of this week's episode.